सर्दियों में 10 डिग्री टेम्परेचर पर हमारी कुल्फी जम जाती है। काफी जगह टेम्परेचर -40 -50 तक चला जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि धरती पर आज तक का कोल्डेस्ट टेम्परेचर -89.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया था। इसे साल 1993 में अंटार्कटिका में रिकॉर्ड किया गया था। अब अगर हम हमारे प्लेनेट के बाहर की बात करें तो हमारे यूनिवर्स का एवरेज टेम्परेचर -270.4 डिग्री सेल्सियस है और फिजिक्स के अकॉर्डिंग ये ऑलमोस्ट एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर के बराबर है, जो होता है -273.15 डिग्री सेल्सियस। अकॉर्डिंग टू फिजिक्स यूनिवर्स में कोई भी चीज एब्सोल्यूट जीरो से ठंडी नहीं हो सकती।